ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇਹ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਧਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤੇਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ਼ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਵਾਨ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣੈ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ, ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਉ, ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁਖ ਵੇਦ ਪਾਠ, ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ, ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਸੰਖ ਦਾਤਾਰ, ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਭਗਸਾਰ, ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲਿਵਲਾਇਤਾਰ, ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ, ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ, ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ, ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ, ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਯੋਗ ਵਖਾਣ, ਜਿਨੇ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ, ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ, ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਉ, ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਉ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉਂ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਅਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ, ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹੇ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ,
ਵਾਜੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਅਸੰਖਾ ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਵ ਕਈਨ ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤੇ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੁਇਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਆ ਹੈ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਹੈ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਨ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਨ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀ ਹੈ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋੜ ਆਨੰਦ ਸਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹੈ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਾਮਾ ਹੈ ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ
पाओ खला अग्नि तपताओ, भांडा पाओ अमृतो तिताले, घड़िया शब्द सच्ची टकसाल, जिनको नदर कर्म तिनकार, नानक नदरी नदर निहाल। सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत, दिवस रात दोए दाई दाया, खेलै सकल जगत, चंगे आईया बुरे आईया, वाचै धर्म हदूर, करमी आपो अपनी के नेड़ै के दूर, जिनी नाम ते आया गए मसकत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल, जिनी नाम ते आया गए मसकत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। एक ओंकार सतनाम करता पुरख, निर्भव निर्वैर अकाल मूरत, अजूनी सैभम गुरु प्रसाद, जप आदि सच जुगाद सच है भी सच, नानक हो से भी सच, सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार, चुपै चुप न हो वही जे लाए रहा लगतार, भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना बुरिया पार, सह स्याण पालक हो रे ता इक न चले नाल, किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ना। फरीदा
से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, सारे बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्यों हम अमृत वेले उठकर भी, नाम जपकर भी, गुरु नानक के दर पर आकर भी अपनी झोली नहीं भरवा पाते? क्यों? बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन याद कर लिया कीजिए कि कमाई करनी मुश्किल है, नाम जपना मुश्किल है, पर उसको संभालना उससे भी कहीं ज्यादा मुश्किल है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम सब करके गवा लेते हैं और सब सुन चुके हैं कि गवाने का सबसे जो मेन कारण है वो है निंदा। अमृत वेले उठे, ढाई घंटा सिमरन किया, कीर्तन सुना, बाहर जाकर 10 मिनट किसी की निंदा कर ली, सारा कुछ गवा लिया। महापुरुषों के वचन खाली के खाली रह जाते हैं। निंदा के बाद बारी आती है काम क्रोध लोभ मोह अहंकार की। बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन, कभी ये नहीं मांगना गुरु से कि काम क्रोध लोभ मोह अहंकार खत्म हो जाए, नहीं, बस में आ जाए, बस में। इन सब की जरूरत होती है, पर कहां इस्तेमाल करना है इसमें बड़ा डिफरेंस होता है। प्यार से बोले धन गुरु नानक, यह पता होना चाहिए। आज का प्रकरण है क्रोध, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार में से आज क्रोध को चुना कि क्रोध क्या होता है, क्रोध को काबू में कैसे लाया जा सकता है गुरुवाणी के आधार पर, क्रोध को कैसे जीतें, महापुरुषों के क्रोध के बारे में क्या विचार है और गुरुवाणी हमें क्या समझाती है कि अपने मन की अवस्था कैसे रखें कि क्रोध ना आए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सुबह बैठा होता हूँ ना कीर्तन करने के बाद, तो 2-3 लोग जरूर आते हैं रोज कि मेरा बच्चा बड़ा क्रोधी है, बाबा जी कुछ नाम दीजिए, क्रोध बहुत आता है। मैं उनको क्या कहूं, मुझे ही बहुत आता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये प्रकरण लेने का कारण ही ये है कि जब आप लोगों को समझाऊंगा तो मुझे खुद को भी शर्म आएगी और मैं भी शायद कंट्रोल क्रोध पे कंट्रोल कर सकूं। क्रोध आना एक और बात है, क्रोध ना आना एक और बात है, पर क्रोध आने के बाद उसे काबू में कर लेना, इसके लिए गुरु की कृपा चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पहले इस बारे में विचार करेंगे कि क्रोध होता क्या है। ज्ञानी संत सिंह जी मस्कीन कहा करते थे, मस्कीन जी, कि दो प्रकार के पागल होते हैं, दो प्रकार के, एक होते हैं परमानेंट पागल, एक होते हैं टेम्परेरी पागल। हम जितने यहां बैठे हैं ना सब टेम्परेरी पागल हैं, सच है ये, मस्कीन जी के वचन है महापुरुषों के। पागलपन क्या होता है? हर आदमी को क्रोध आता है, महापुरुषों तक को क्रोध आता है, पर महापुरुषों का क्रोध ऐसा होता है जैसे समुद्र में लहर उठती है ना और उसी वक्त मिट जाती है, सेकंडों का क्रोध होता है। गुस्सा आया किसी बात पर अंदर सिमरन इतना होता है कि उसी वक्त शांत हो गया। हम लोगों में गुस्सा इस प्रकार होता है जैसी जिसकी अवस्था, किसी का गुस्सा 2 मिनट, किसी का 5 मिनट, किसी का 5-5 दिन नहीं जाता, और जिनका गुस्सा परमानेंट रह जाए, जाए ही ना, वो पागल हो जाते हैं। पागल खाने में जो पागल होते हैं उनका गुस्सा परमानेंट है, समझो किसी को गुस्सा आया खत्म ही नहीं हो रहा, ऐसा आदमी समाज में रहने लायक नहीं रहता, उसे पागल खाने में डाल दिया जाता है कि किसी का नुकसान कर देगा, वो होते हैं परमानेंट पागल। हम लोग हैं टेम्परेरी पागल। इसका भाव समझिए, जब आदमी को क्रोध आता है तो वो पागल हो जाता है, उसका मतलब है उस पर पागलपन सवार हो गया। एक पागल रास्ते से जा रहा हो, आपको गाली दे दे, आप उसकी बात का बुरा मानोगे? नहीं, क्योंकि आपको पता है वो पागल है, इसकी बात का क्या बुरा मानना। तो महापुरुष वचन किया करते थे, जब कोई क्रोध में आपसे कुछ कहे तो उसकी बात का बुरा मत माना करो, क्योंकि उस वक्त वो अपना दिमागी संतुलन खो चुका है। क्रोध का मतलब ही है पागलपन। अगर शांति में आपसे कोई गाली दे तो उसको सीरियसली लो, पर अगर क्रोध में आपसे कोई कितना भी बुरी बात कह जाए उस बात पर ध्यान मत दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बात समझ में आ रही है क्रोध क्या है?
और दो पंक्तियां पढ़े, फिर विचार आगे बढ़ाते हैं। हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई, प्रणवत नानक तारे सोए। हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई, प्रणवत नानक तारे सोए। बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन के 100 मन लकड़ी पड़ी हो उसे जलाने के लिए एक चिंगारी ही काफी है। इसी प्रकार किसी ने लाखों पुण्य कमा लिए हो, क्रोध करके किसी का हृदय दुखा दे, मानो सारे पुण्यों को जला दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसलिए क्रोध से बचना बहुत जरूरी है। अभी क्रोध के स्वभाव को समझे, क्रोध होता क्या है। क्रोध कभी भी हारने वाले को आता है, जीतने वाले को नहीं। जीतने वाला क्यों क्रोध करेगा? जो जीत गया वो क्यों क्रोध करेगा? क्रोध हारने वाला करता है, क्रोध का स्वभाव। दूसरा, आदमी को क्रोध किसी पर भी आया हो, निकलता अपने से कमजोर पर ही है, अपने से ताकतवर पर नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पागलपन की हालत में भी उसका इतना दिमाग जरूर काम करता है कि ये मुझसे ताकतवर है, ये मुझसे कमजोर। एक दृष्टांत, एक आदमी, एक सेठ अपने ड्राइंग रूम में बैठा है, खाना खा रहा है। अचानक उसे किचन में बर्तन टूटने की आवाज आती है, तो बिना देखे वो नौकर को गालियां देना शुरू कर देता है कि इतने बर्तन तोड़ दिए, इसके पैसे कौन भरेगा, ये वो फलाना, बोलते जा रहा है, गालियां देते जा रहे हैं। इतने में बीवी बाहर आती है, बर्तन मुझसे टूटे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब चुपचाप खाना खाने लग जाता है, अब बीवी से कौन पंगा ले। अब क्रोध कहां गया? क्रोध था पर निकला किस पे? कमजोर पे। ये क्रोध का स्वभाव है। हम इस वक्त ये समझ रहे हैं कि क्रोध होता क्या है, क्रोध का स्वभाव क्या है। बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन, अगर क्रोध को काबू में ना किया गया, ये जबान अगर दो शब्द ऐसे बोल दे, दुश्मन दोस्त दुश्मन बन जाता है। अगर कड़वे बोल निकल जाए इस रसना से, और इसी रसना से अगर मीठे बोल निकल जाए, दुश्मन भी मित्र बन जाता है। ये बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन। इसीलिए कहते थे क्रोध जब भी निकलता है ना, पहले पहले रसना के रूप से बाहर निकलता है, जबान से। हाथ पांव बाहर में चलते हैं, पहले जबान चलती है। इसीलिए कहते थे कि जब विचार मन में आए ना, वहीं से कंट्रोल करना शुरू कर दो। वो कैसे करते हैं? और दो पंक्तियां पढ़े, फिर विचार आगे बढ़ाते हैं। नानक फिक्के बोलिए तन मन फिक्का हो, फिक्को फिक्का सदिए फिक्के फिक्की सो। क्रोधी इंसान का शरीर रोगों से गल जाता है। वाणी कहती है नानक फिक्का बोलिए। फिक्का का भाव है कड़वे वचन। जो लोग कड़वे वचन बोलते हैं क्रोध में, उनका शरीर गल जाता है। वाणी से प्रमाणित करती है, नानक फिक्का बोलिए तन मन फिक्का हो। काम क्रोध काया को गाले जो कंचन सुहागा डाले। कि ये काम और क्रोध एक काम करते हैं, कि जिस प्रकार सोने को पिघालना होता है ना, जब उसके ऊपर थोड़ा सुहागा डाला जाता है, उसी वक्त पानी में बदल जाता है, वो पिघल जाता है। जिसके शरीर में क्रोध बार बार आए, कंट्रोल ना कर पाए, उसका शरीर भी इसी प्रकार पिघल जाता है। वाणी कह रही है, गुरु साहब जी कह रहे हैं, काम क्रोध काया को गाले जो कंचन सुहागा टाले। इससे बचने का एक ही तरीका है। क्रोध कब आता है इंसान को? जब इंसान को लगता है कि मैं सही हूं, सामने वाला गलत है। पर गुरु नानक पाशा कहते हैं तू अपने मत बदल ले। हर इंसान को दूसरे की पीठ तो दिखाई देती है, अपनी पीठ नहीं दिखाई देती। दूसरे की बुराई दिखाई देती है, अपनी नहीं दिखाई देती। तू अपने मन की सोच बदल ले, अपनी बुराई देख और दूसरे की अच्छाई देख,
जिस दिन तेरी ये अवस्था हो जाएगी तुझे क्रोध आना बंद हो जाएगा। शब्द क्या पढ़ रहे हैं? हम नहीं चंगे कि हम अच्छे नहीं हैं, ये गुरु नानक पातशाह का शब्द है उच्चारण किया हुआ, कि हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई। मन की जिस दिन ये अवस्था बन गई कि हे पातशाह कि मेरे से बुरा कोई नहीं और बाकी सबसे अच्छा कोई नहीं, उस दिन तुझे क्रोध आना बंद हो जाएगा। पर सच में ये अवस्था मिल जाए, आओ सारे मिलकर मांगो गुरु नानक से। हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई, प्रणवत नानक तारे सो। हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई, प्रणवत नानक तारे सो। अंतर वसे ना बाहर जाए, अमृत छाड़े काहे भिख खाए। अंतर बसे न बाहर जाए, अमृत छाड़े काहे भिख खाए। अमृत छाड़े काहे भिख खाए। हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई, प्रणवत नानक तारे सो। ओ हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई, प्रणवत नानक तारे सो। महापुरुषों के वचन, जो पाप हम बाहर कमाएंगे, मानो क्रोध किया किसी का हृदय दुखा दिया, मन में पश्चाताप आया, यहां पर गुरु नानक के चरणों में आए, माफी मांगी, गुरु नानक बख्श दिया, बख्श देता है गुरु नानक, वो बख्शनहार है। ध्यान देना, बाहर हमने क्रोध किया, हमारा लेखा बन गया, लेख बन गया कि हमने क्रोध किया, किसी का हृदय दुखा दिया, गुरु नानक पातशाह के चरणों में आए अमृत वेले, गुरु नानक से अरदास करके माफी मांगी, गुरु नानक ने बख्श दिया। पर जो लोग यहां पर आकर किसी का हृदय दुखाएंगे, गुरु नानक के दर पर आकर, वो कहां जाके बख्शाएंगे? महापुरुषों के वचन, जो बाहर पाप किए हैं गंगा में जाकर धो लोगे, जो पाप गंगा में जाकर करोगे वो कहां जाकर धोगे? इस बात को समझने की कोशिश कीजिए, वो साखी याद कीजिए, भाई कीर्ति वाली, शॉर्ट में सुना देता हूं क्योंकि बहुत सारी संगत नई भी है। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज अनंतपुर साहब के किले में विराजमान हैं। एक मदारी आता है रिच को लेकर कि पाशा तमाशा दिखाऊं, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहते हैं चल दिखा ले। रिच नाच रहा है, तमाशा दिखा रहा है, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज को चौर कर रहा है, भाई कीर्तिया चौर साहब कर रहा है, वो भी बड़ी जोर जोर से हंस रहा है रिच को देखकर। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज भाई कीर्तिया से पूछते हैं तुझे पता है ये रिच कौन है? भाई कीर्तिया कहने लगे पाछा मैं क्या जानू। गुरु गोविंद सिंह जी कहने लगे भाई कीर्तिया ये तेरा पिता भाई शोभा राम है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भाई कीर्ति ने चौर साहब रख दी, कहने लगा पाछा मेरे पिता ने गुरु तेग बहादुर साहब जी के नौवे गुरु नानक के दिन रात सेवा की, कई साल साथ में जीवन गुजारा, उनके एकमात्र एक बार उनके कोई दर्शन कर ले नरकों में नहीं जा सकता गुरु नानक के, और मेरे पिता ने तो सारी जिंदगी सेवा में बिताई है गुरु नानक की, फिर उनका जन्म रिच का कैसे हुआ? अगर यही हाल है तो इस दर पे कोई भी सेवा नहीं करेगा। प्यार से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहने लगे पूछ तो सही इसको रिच का जन्म क्यों मिला? गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने अपने मुखारविंद से साखी सुनाई कि तेरे पिता भाई शोभाराम का स्वभाव बड़ा क्रोधी था, संगत से बड़े कड़वे वचन बोलता था, प्यार से बात नहीं करता था संगत से। गुरु साहब जी ने कई बार समझाया विच संगत हर प्रभ वत्स्य जियो, के संगत में मीठे बोल बोलने हैं कड़वे वचन नहीं, पता नहीं किसी का हृदय दुख जाए, किसी के मन से बसीस निकल जाए।
बच के रहना चाहिए, पर तेरे पिता ने अपना स्वभाव नहीं छोड़ा। एक दिन तेरे पिता करा प्रसाद की देख बरता रहे थे, एक आदमी जिसे प्राप्ति हो चुकी थी सहज अवस्था की, बड़ी ऊंची अवस्था का मालिक था, वो आया। बाहर उसकी बैलगाड़ी चल रही है, रास्ते में छोड़कर आया, बैलगाड़ी चलते जा रही, वो भागा भागा आया, गुरु तेग बहादुर साहब जी के चरणों में माथा टेका और प्रसाद लेने चला गया और कहने लगा, शोभा राम मुझे प्रसाद का किनका पहले दे दे, मेरा गड्ढा चला जा रहा है। तेरे पिता ने गुस्से से उल्टा सीधा कोई जवाब दे दिया, पर वो चुप रहा। दो बार तीन बार जब उसने कहा मेरा गड्ढा चल रहा है, ध्यान देने वाला कोई नहीं, मुझे पहले दे दे, तो तेरे पिता ने कड़वे बोल बोले, क्यों रिच्छों के जैसे ऊपर आ रहा है, और हाथ ऐसे किया, क्यों रिच्छों के जैसे ऊपर आ रहा है। जब उसने हाथ ऐसे किया, उसके हाथ में कड़ा प्रसाद लगा था, वो नीचे गिर गया। उस सिख ने वो कड़ा प्रसाद का किनका अपने रसना से लगाया, आंखों में आंसू भर आए, हृदय दुख गया, कहने लगा, रिच तो तू है जिसे इतना नहीं पता कि संगत में बात कैसे करते, और कहकर चला गया। और गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहने लगे, मेरी बांदी भगत छुड़ावे, बांदी भगत न छूटे मोहे। अगर मैं किसी को बांध दूं, मेरे भगत छुड़ा सकते हैं, पर मेरा भगत किसी को बांध दे, मैं नहीं छुड़ा सकता। उस सिख के हृदय से बसीस निकल गई कि रिच है तू, इसे रिच का जन्म लेना पड़ा। इस बात से क्या शिक्षा मिलती है कि संगत में आकर हमने अगर क्रोध पर काबू नहीं किया, बाहर किया, उसकी गुरु नानक उसे बख्श देगा, पर संगत में आकर अगर क्रोध किया, किसी का हृदय दुख गया, किसी के हृदय से बसीस निकल गई, तो फिर माफी नहीं मिलेगी गुरु नानक से साथ संगत। इस बात को ध्यान से विचारो। ये साखी बार दास बार बार सुनाता है, क्योंकि कभी संगत आती है दास के पास के सेवादार बुरी तरह से बोलते हैं, कभी सेवादार आते हैं कि संगत बुरी तरह से बोलती है। ये ख्याल दोनों को रखना है, जो गलती करेगा सजा उसे मिलेगी। गुरु नानक बख्शन हार है, पर विच संगत हर प्रभ वस्य जियो। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहने लगे, 84 लाख जोनिया नहीं भटकनी पड़ी पर इसे, क्योंकि इसने गुरु तेग बहादुर साहब जी की संगत की थी, सेवा की थी, एक ही जन्म में छुटकारा हो गया। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने देख खाई, वही कड़ा प्रसाद उस ऋष को खिलाया, उसके प्राण निकाल दिए। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। महापुरुषों के वचन के अपने को मन को समझाने के लिए गुरबाणी से बड़ा कोई आसरा है ही नहीं। गुरबाणी की ये पंक्तियां श्रवण कीजिए। सच कहता हूँ साध संगत जी, ये पंक्तियां दास पिछले 15 सालों से पढ़ता चला आ रहा है। जब भी मन उदास होता है ना, इन पंक्तियों में बहुत शक्ति है। मन को एक आसरा मिलता है, एक ज्ञान मिलता है कि तू जो कर रहा है सब व्यर्थ है। श्रवण कीजिए। जा रहना नाही ऐत जग ताकायत गर्भ हंडी है, मंदा किसे न आखिए, पर अखर वो बुझिए, मूरख नाल न लुझिए, मूरख नाल न लुझिए। जब भी किसी का किसी से झगड़ा हो जाए, क्रोध आ जाए, तो क्या कहते हैं हम? हमारा झगड़ा हो जाए किसी से कि अब मैं इसको दिखाता हूं, मन में यही कहते हैं ना, अब मैं इसे दिखाता हूं और लोगों को भी दिखाऊंगा कि मैं क्या हूं। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। हर आदमी के मन की अवस्था बता रहा हूं, मेरे समेत हमारे मन में एक ही ख्याल आता है, अब मैं इसको दिखाता हूं कि मैं क्या हूं और लोगों को दिखाता हूं कि मैं क्या हूं। वाणी क्या कहती है, क्या समझाती है? जा रहना नाही ऐत जग ता कायत गर्भ हंडी है। महापुरुष इस बात को इस प्रकार समझाते थे कि जिन लोगों को तो दिखाना चाहता है क्रोध में, अहंकार में, उन लोगों ने रहना नहीं है कुछ समय बाद। जिस पर क्रोध आया है, जिसे दिखाना चाहता है, उसने भी नहीं रहना है, मर जाना है, और तूने भी नहीं रहना, तूने भी मर जाना है। जब ना देखने वाले ने रहना है, ना दिखाने वाले ने रहना है, जिसको दिखाना है उसने भी नहीं रहना, तो किस बात का अहंकार करता है? प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अब 25 साल 50 साल बाद
कोई याद करेगा कि यहां पर क्या हुआ था? चैप्टर क्लोज। घरों में जाओ, तीन चार तस्वीरें लगी हो ना दादा परदादा के, बच्चे से नाम पूछो तो उसे परदादा का नाम तक नहीं पता होता। घर से बोलिए धन गुरु नानक। मुझे ही अपने दादा का नाम नहीं पता, अगर मैं सोचने बैठू तो मुझे याद नहीं आएगा। कौन याद रखता है बातें? हम अपने अहंकार को लेकर, अपने क्रोध को लेकर अपने को ही तकलीफ देते हैं, अपने को ही। लाभ कोई नहीं होता। जा रहना नाही ऐत जग ता कायत गार भंडी है, तो क्या करें? गुरु साहिब जी फरमाते हैं, मंदा किसे ना आखिए पर अखर एहो बुझिए। कहते हैं सारा ज्ञान, सारी बाणी, सारी जिंदगी, सारा गुरु ग्रंथ साहिब जी पढ़ ले, जितने मर्जी धर्म ग्रंथ पढ़ ले, एक अक्षर मन में बसा ले क्या, के मंदा किसे ना आखिए। इतना ज्ञान सिर्फ मन में बसा ले, इतना ज्ञान तुझे हो जाए ना कि बुरा कोई नहीं, मंदा किसे ना आखिए, पढ़ पढ़ अखर एहो बुझिए, सिर्फ ये एक अक्षर बूझ ले, समझ ले, जान ले, तुझे ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जा रहना नाही ऐत जग तक कायत गारब हंडी है, मंदा किसे ना आखिए पर अखर एहो बुझिए। फिर मुंह रखे नाल ना लुझिए, पाशा समझाते हैं, जो आदमी अपने मुंह को आगे रखे, मूर्ख किसे कहते हैं, जो अपने मुंह को आगे रखे बुद्धि को पीछे, बोले पहले सोचे बाद में, ऐसे आदमी से दूर रहे। प्यार से बोले धन गुरु नानक। जो आदमी बोले पहले सोचे बाद में उसे कहते हैं मूर्ख, जो मुंह को आगे रखे, मुंह रख, अपने मुंह को आगे रखता है बुद्धि को पीछे रखता है उसे कहते हैं मूर्ख। ऐसे आदमी से पाशा कहते हैं उलझ मत, दूर हो जा। एक ही बात, मंदा किसे ना आखिए, सारे बोलिए मंदा, मंदा किसे ना। आइए दो मिनट ये भी गा लें हम, मंदा किसे ना आखिए, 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 पढ़ अखर एहो बुझिए, पढ़ अखर एहो बुझिए, पढ़ अखर एहो बुझिए, पढ़ अखर एहो बुझिए, ओ मंदा किसे ना आखिए, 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 पढ़ अखर एहो बुझिए, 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 मंदा किसे ना आखिए, मंदा किसे ना आखिए, मंदा किसे ना आखिए, मंदा किसे ना आखिए, हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई, हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई, प्रणवत नानक तारे सोए, प्रणवत नानक तारे सोए, मंदा किसे ना आखिए, मंदा किसे ना आखिए, बोलिए धन गुरु नानक। जितने भी धर्म हैं उन धर्मों के मुखियों ने क्रोध पे कंट्रोल करने पर खास जोर दिया है। पोप अपनी किताब में लिखते हैं कि क्रोधी होने का मतलब एक ही है कि दूसरे की गलती की सजा खुद को देना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
क्रोधी होने का मतलब एक ही है कि दूसरे की गलती की सजा खुद को देना। कैसे? मानो किसी की दुकान है, नौकर कोई गलती कर दे, नुकसान कर दे, अब मालिक उसे क्रोध में चिल्ला रहा है तो बीपी किसका बढ़ रहा है, नौकर का कि मालिक का? मालिक का। नुकसान किसका हो रहा है? सजा किसे मिल रही है? गलती की नौकर ने, सजा मिल रही है मालिक को। अब इसकी तकलीफ बढ़ जाएगी तो तकलीफ किसकी बढ़ेगी? मालिक की। इसलिए कहते थे कि जिस पे गुस्सा हो रहा होता है ना, जो गुस्सा खा रहा होता है, जो क्रोध झेल रहा होता है, तरस उस पे मत किया करो, तरस उस पे किया करो जो क्रोध कर रहा है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मंदा किसे ना किए, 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 मंदा किसे ना किए। कन्फ्यूजिस, राइटर का नाम लिखा हुआ है कन्फ्यूजिस, लिखते हैं जब भी क्रोध पैदा हो, पैदा होने लगे, पता चल रहा है कि क्रोध आ रहा है अब, तो कहते थे 2 मिनट रुककर विचार कर लिया करो कि इसका परिणाम क्या हो सकता है। 2 मिनट अगर इंसान उस वक्त रुक जाए, विचार कर ले कि इसका परिणाम क्या हो सकता है, तो अनहोनी टल जाती है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। और बाबा नंद सिंह जी के वचन मेरे घर में लिखे हुए हैं एक लकड़ी के ऊपर, निम्रता रखने से, निम्रता रखने से विपता का समा टल जाता है। भाव एक ही है, दोनों बातें एक ही हैं। निम्रता, एक आदमी क्रोध में कुछ कह रहा है, दूसरा अगर निम्रता रख ले तो विपता का समा टल जाता है। अगर वो भी जवाब दे दे तो आगे चल के हाथ पैर ही चलेंगे, विपता बढ़ जाएगी। विपता का समा टल सकता है अगर सामने वाला एक आदमी भी निम्रता रख ले। तो बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन के निम्रता रखने से विपता का समा टल जाता है। ओ मंदा किसे ना किए, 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 मंदा किसे ना किए। बाबा नंद सिंह जी से किसी ने सवाल किया कि पाछा पुराने समय में तप क्या होता था, पुराने जमाने में जो युग बीत गए हैं, तप का बड़ा महत्व था, लोग तप करते थे, तप किसे कहते हैं और कल युग में तप क्या है? बाबा नंद सिंह जी ने समझाया तप क्या होता है। पिछले युगों में तप का बड़ा महत्व था, गुरबानी भी इस बात को प्रमाणित करती है। तप क्या होता था कि अत की गर्मी के दिन है, जो योगी होते थे अपने आसपास आग जलाकर उसके अंदर बैठ जाते थे, अपने शरीर को तपाते थे। तप का भाव होता था अपने शरीर को तकलीफ देना। पुराने जमाने में इसका महत्व था, पिछले जमाने में इसे कहते हैं तप करना। कोई जब अत की ठंडी हो, ठंड हो, तो ठंडे पानी से अपने ऊपर पानी गिराए जाना, ये सब तप करते थे ऋषि मुनि। बर्फ में जाकर बैठ जाते थे, अपने शरीर को तकलीफ देते थे। बारिश में भीग भीग कर सिमरन करते थे, अपने शरीर को तकलीफ देकर, इसे कहते हैं तप। बाबा नंद सिंह जी महाराज कहने लगे ये तो हो गया पिछले युगों का तप, कल युग का तप पता क्या है? तपा सिर तप है किसी के कड़वे वचनों को सहन कर लेना, उसका जवाब न देना। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। कहते थे वही फल मिल जाएगा कल युग में, पर अगर ये अवस्था बन जाए क्या कि कोई सामने वाला क्रोध करे, कड़वे वचन बोले, उसको सह ले, जवाब देने की समर्थता हो। देखिए, एक होता है मजबूरी में सहना कि पता है कि इसके आगे जोर चलेगा नहीं, पता है कि जवाब दे सकते हैं, पता है कि 1 का 10 कर सकते हैं, पर फिर भी सह लेना, जवाब ना देना। बाबा आनंद सिंह जी महाराज के वचन तपा सिर तप है किसी के कड़वे वचन सह लेना। और हमारे सिख इतिहास में, गुरु के इतिहास में देखेंगे तो ये पैर पैर पर ये घटना सामने आ जाती है।
एक घटना सर्वन कीजिए। जब भाई दातू जी को पता चला कि गुरु अंगद देव जी ने, दूसरे गुरु नानक ने गुरु अमरदास जी को तीसरा गुरु नानक बना दिया है, गुरुगद्दी सौंप दी है, तो क्रोध आ गया कि गद्दी के हकदार तो हम थे। क्रोध आ गया, क्रोध से चल पड़े। संगत बैठी है, हजारों की तादाद में गुरु अमरदास जी बैठे हैं, प्रवचन कर रहे हैं तीसरे गुरु नानक। भाई दातू जी आए, जोर से लात दे मारी तीसरे गुरु नानक को, प्यार से बोले धन गुरु नानक। गुरु अमरदास जी को जोर से लात दे मारी, गुरु अमरदास जी गिर गए। वृद्ध अवस्था गुरु अमरदास जी गिर गए, पर क्या किया, उठे, उनके पैर चरण दबाने लग गए, कहने लगे कि हमारा शरीर वृद्ध हो चुका है, सख्त हो चुका है, हमारी हड्डियां बाहर निकल आई हैं, कहीं आपके चरणों को चोट ना लग गई हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये अवस्था हमारे गुरुओं की है। मैं मानता हूं साध संगत जी, हमारी अवस्था होनी लगभग नामुमकिन है कल युग में, पर ये सुनने का, महापुरुष कहते थे ये सुनने का सुनाने का एक लाभ ये हो जाता है कि 5-10% आदमी जरूर उस पर असर करता है। ठीक है, हम पूरी तरह से काबू नहीं कर पाएंगे, गुरु मेहर करे शायद वो भी हो जाए, पर कुछ परसेंट तो चलेंगे। सत्संगत में बैठकर सुना होगा, व्यर्थ कैसे जाएगा। मैं एक बार गया सिंह साहब के पास, दरबार साहब के, जब क्यों मुर्गी मारे सीढ़ी निकालनी थी ना, ज्ञानी जसविंदर सिंह जी के पास गया। मैंने कहा ज्ञानी जी, मैं जो सीढ़ी निकालने जा रहा हूँ, इतनी मगजमारी कर रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग इसके खिलाफ है, मांस खाने के खिलाफ मैं सीढ़ी निकालने जा रहा हूँ, क्या लोगों पर असर होगा, निकालूं कि नहीं निकालूं, इतने लोगों की मैं बातें सुन रहा हूं, ताने सुन रहा हूं। तो कहने लगे क्यों नहीं असर होगा, क्या धूप का असर नहीं है, शरीर गर्म नहीं हो जाता, क्या सर्दी का असर नहीं है, शरीर ठंडा नहीं हो जाता, ये तो बाणी है, गुरबाणी अपना असर जरूर दिखाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसी भरोसे से मुझे अपने आप पे कोई कॉन्फिडेंस नहीं है कि मैं किसी को कहूंगा उसका क्रोध खत्म हो जाएगा, पर गुरबाणी पे ताकत पे मुझे भरोसा है कि ये जो गुरबाणी हम गा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, इसका एक अपना असर है। कोई मन लगा के पढ़ लेगा, गा लेगा, समझ लेगा, तो उसकी जिंदगी में जरूर गुरु नानक कृपा करेगा, क्रोध पे कंट्रोल आ जाएगा। आइए दो पंक्तियां पढ़ें। मंदा किसे ना किए, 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 पर अखर एहो बुझिए, पर अखर एहो बुझिए, अखर एहो बुझिए, पर अखर एहो बुझिए, ओ मंदा किसे ना किए, मंदा किसे ना किए, मंदा किसे ना किए, मंदा किसे ना किए। अब क्रोध का कारण क्या होता है, क्रोध समझ लिया, क्रोध क्या है, करने से क्या होता है, कंट्रोल करेंगे तो कितनी कृपा हो जाएगी, क्रोध आता क्यों है, उसके पीछे एक ही कारण है साथ में, ये जबान, महापुरुषों के वचन और वाणी इस बात को प्रमाणित करती है कि जब भी कोई लड़ाई हुई है उसके पीछे कारण ये रसना, ये जबान ही है। द्रौपदी ने सिर्फ इतना कह दिया था, अंधे का पुत्र अंधा, और महाभारत का युद्ध हो गया था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि रसना पर काबू नहीं रखा, मजाक में कह दिया। तो महापुरुष समझाया करते थे, ज्यादा करके क्रोध उन लोगों को आता है जो ज्यादा बोलते हैं, जरूरत से ज्यादा और बेमतलब की बातें बोलते हैं। महापुरुषों के वचन कि जहां पर दो अक्षरों से काम चलता हो तीसरा मत बोलो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कई लोग मिलते हैं अपनी बात को समझाने के लिए, आधा आधा घंटा बोलते हैं, दिमाग खा जाते हैं। शॉर्ट एंड स्वीट बात होनी चाहिए, थोड़ा बोलो पर सही बोलो, और सही बोल ही वो सकता है जो थोड़ा बोले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और गुरबाणी इस बात को प्रमाणित करती है, श्रवण कीजिए।
बाबा बोलना क्या कहिए, जैसे राम नाम रब रही है। सवाल किया किसी ने कि क्या बोले जिसे बोलने से ये मन गुरु के चरणों से जुड़ा रहे। कितना बोले क्या बोले, तो कबीर जी समझाते हैं, श्रवण कीजिए। संत मिले किछ सुनिए कहिए, अगर कोई संत मिले, ध्यान देना एक एक पंक्ति में बहुत गहरा अर्थ है। संत मिले किछ सुनिए कहिए, पहले सुनिए, पहले कहिए नहीं। संत मिले किछ सुनिए, फिर जब वो पूछे तब कहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। संत मिले किछ सुनिए कहिए, मिले असंत पता चल गया है कि ये फालतू आदमी है, फालतू बातें करेगा, बेमतलब की बातें करेगा, मस्त कर रही है। कबीर जी कहते संत मिले किछ सुनिए कहिए, मिले असंत मस्त कर रही है। आगे संतन से बोले उपकारी, संतन से बातें करेगा, संतों से बात करेगा तो तेरे में ये गुण आ जाएगा कि तू उपकारी बन जाएगा। संतन से बोले उपकारी, मूर्ख से बोले झख मारी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वाणी कह रही है, श्रवण कीजिए। संतन से बोले उपकारी, मूर्ख से बोले झख मारी। संतन से बोले उपकारी, मूर्ख से बोले चक मारी। कहे कबीर छूछा घट बोले, परया होए सो कब हूं न डोले। कहे कबीर छू छा घट बोले, इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। ये जो टैंकर रोड पे चलते हैं ना, टैंकर रोड पे चलते हैं, डीजल लेके जाते हैं, पेट्रोल लेके जाते हैं, कई लोगों को शायद पता नहीं है, अगर इनसे कहो ना कि आधा टैंकर भरकर ले जाओ तो भाड़ा ज्यादा मांगते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और अगर पूरा टैंकर भरो तो भाड़ा कम लेते हैं, उल्टा हिसाब है, वजन कम भाड़ा ज्यादा क्यों। अगर आधा खाली है तो जब ब्रेक मारते हैं ना तो इसके अंदर जो तरल पदार्थ है वो एक तरफ हो जाता है, डोल जाती है पूरी गाड़ी, उल्टने का डर होता है। वाणी इस बात को प्रमाणित कर रही है। कहे कबीर छू छा घट बोले, भरया होए सो कब हूं ना डोले। कि जो छू छा फालतू बातें कम करते हैं उनके अंदर गुण भर जाते हैं, और जिनके अंदर गुण भर जाते हैं वो फिर कभी डोलते नहीं, और जो खाली हैं गुणों से वो डोलते रहते हैं। इसलिए कम बोलो। सारे झगड़े, सारे क्रोध, सारी लड़ाई की एक ही जड़ है फालतू बोलना। कहे कबीर छू छा घट बोले, परया होए सो कब हूं ना डोले। मंदा किसे ना किए, मंदा किसे ना किए सारे, मंदा किसे ना किए, मंदा किसे ना किए। बड़े अखरे हो बुझिए, बड़े अखरे हो बुझिए, बड़े अखरे हो बुझिए, बड़े अखरे हो बुझिए, मंदा किसे ना किए, मंदा किसे ना किए, मंदा किसे ना किए, मंदा किसे ना किए। समा हो गया है, प्रकरण तो बहुत बड़ा है, एक छोटी सी बात कह के समाप्ति करूंगा। ये जो हम यहां पर सुनते हैं, जो कुछ भी कथा में सुनते हैं, सत्संग में सुनते हैं, हम पर पूरा असर क्यों नहीं होता, क्यों नहीं होता?
हम इन बातों को समय पर भूल क्यों जाते हैं? उसके पीछे एक बड़ा बड़ा कारण है, बहुत बड़ा। छोटी सी साखी सुनिए, कारण समझ में आ जाएगा। एक राजा के स्वभाव था कि उसके राज्य में जो भी महापुरुष आए उसे अपने राज्य महल में बुलाता था, सत्कार करता था, भोजन खिलाता था, सेवा करता था और आखिर में कहता था कोई ज्ञान दो, कोई ज्ञान दो, कोई सुमत दो। तो सारे महापुरुष आते, प्रवचन करते, ऐसे करते हैं, वैसे करते हैं, जैसे मैं बोलता रहता हूँ वो भी बोलते रहे, और राजा पर किसी बात का कोई असर नहीं पड़ा, वैसा का वैसा ही। माफी देना, मैंने कहा महापुरुष आते, मैं महापुरुष नहीं हूँ, फिर से बता दूं, मैं महामूर्ख ही हूँ, महापुरुष नहीं। एक दिन एक महापुरुष आए उस राज्य में, राजा ले आया उन्हें पकड़कर। महलों में ले आया, आदर सत्कार किया, भोजन छकाया, कहने लगा कोई सुमत बख्शो। वो महापुरुष बहुत ही कमाई वाले थे, बहुत ही कमाई वाले, सच्चे महापुरुष थे। कहने लगे, राजन तू मुफ्त में ज्ञान चाहता है? मुफ्त में? मैं मुफ्त में ज्ञान नहीं देता। राजा कहने लगा, आप कहो आपको क्या चाहिए, आप बताओ आपको क्या चाहिए, मैं उतनी भेटा दूंगा, मुझे ज्ञान दीजिए। महापुरुष कहने लगे, एक ज्ञान की बात बताने का मैं 1,00,000 स्वर्ण मुद्राएं लूंगा, 1,00,000। राजा हैरान हुआ, इतना धन, 1,00,000 स्वर्ण मुद्राएं बहुत ज्यादा होती हैं, पर इतने महल के इतने मंत्रियों के बीच में वो कुछ कह ना सका। मंत्रियों से कहा 1,00,000 स्वर्ण मुद्रा लाओ, 1,00,000 स्वर्ण मुद्रा लाके उसे दी गई महापुरुषों को। अब महापुरुष कहने लगे, सुन ज्ञान की बात, कि जब क्रोध आए ना तो कुछ करने से पहले 2 बार विचार कर लेना, जब क्रोध आए ना तो कोई कदम उठाने से पहले 2 बार विचार कर लेना, फिर जो करना हो करना। राजा कहने लगा, बस इतनी सी बात? महापुरुष कहने लगे, हाँ और क्या ज्ञान चाहिए तुझे, ये कोई छोटा मोटा ज्ञान थोड़ा, क्रोध आए तो 2 बार सोच लो। राजा बड़ा परेशान हुआ, कुछ बोल सका नहीं, महापुरुष चले गए, 1,00,000 स्वर्ण मुद्राएं ले गया और बोल के क्या गया कि क्रोध आए तो 2 बार सोच लेना, ये तो पता ही है हमें। कई महीने बीत गए पर राजा के दिमाग से ये बात निकल नहीं रही, 1,00,000 स्वर्ण मुद्राएं ले गया और बोल के सिर्फ इतना गया है कि क्रोध आए तो 2 बार विचार कर लेना। अब राजा कुछ दिनों के लिए बाहर गया, वापिस आया, रात के समय वापिस आया, क्या देखता है उसकी रानी किसी गैर मर्द के साथ पलंग पर सो रही है। राजा था, गुस्सा आ गया, तलवार निकाली, जैसे ही चलाने लगा याद आ गया महापुरुषों ने 1,00,000 स्वर्ण मुद्राएं ली थी, प्यार से बोले धन गुरु नानक, और कहा था कि क्रोध आए तो 2 बार विचार कर लेना, इतनी स्वर्ण मुद्राएं ले गया, देखो तो सही क्या मतलब है इस बात का। तलवार अपने म्यान में डाली, रानी को उठाया, रानी देख के घबराई नहीं, खुश हुई, कहने लगी महाराज आप आ गए, पहचानो ये कौन है। राजा कहने लगा, मैं नहीं जानता कौन है, तू बता ये कौन है। कहने लगा, ये आपका पुत्र, पुराने जमाने में लोग छोटे बच्चों को भेज देते गुरुकुल में पढ़ने, बड़ा होकर वापिस आता था, राजा नहीं पहचानता था। कहने लगा, ये कल ही वापिस आया है, आपको याद करके उदास था तो मैंने अपने साथ सुला लिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। राजा हैरान हो गया, अगर मैं क्रोध में तलवार चला देता सारी जिंदगी मेरी दुखों से भर जाती, पश्चाताप में जलता रहता, धन हो उन महापुरुषों का जिन्होंने 1,00,000 स्वर्ण मुद्राएं ली और ये ज्ञान दिया। अब जरा यहाँ पर बात रोकिए, हम लोग को ना मुफ्त में ज्ञान लेने की आदत पड़ गई है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैंने सोचा एक, जब ये कथा मैं प्रकरण बना रहा था, हम लोग फिल्म में जाते हैं तो 500 रुपए की टिकट खर्च करके जाते हैं, 1,000 रुपए ऐसे ही खर्च कर आते हैं, चलो गरीब आदमी होगा वो भी 100-200 तो खर्च करेगा ही, 1,000-2,000। यहाँ पे बड़े बड़े बैठे हैं, छोटे से छोटा भी बैठा है, गुरु के दर में हर प्रकार के लोग हैं। पर अगर हम सच में यहाँ पर अगर टिकट रख दें 500 रुपए की कि आओ तो बताऊं कि क्रोध पे कंट्रोल कैसे करना है, तो कोई खर्चेगा? सब ना कर रहे हैं। आइए अब 2 पंक्तियां पढ़ के फिर समाप्ति, और उसमें यह बताया जाएगा क्रोध पे कंट्रोल कैसे करना है, प्यार से बोले धन गुरु नानक, क्योंकि प्रकरण काफी लंबा था, काफी छूट गया है। हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोए, प्रणवत नानक तारे सो।
हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई प्रणवत नानक ताए सो सारे हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई प्रणवत नानक ताए सो ओ हम नहीं चंगे हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई प्रणवत नानक ताए सो हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई प्रणवत नानक ताए सो हम नहीं चंगे बुरा नहीं कोई प्रणवत नानक ताए सो प्रणवत नानक ताए सो प्रणवत नानक ताए सो पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपे अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रतपारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है करतारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब बैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे पे आशा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या जो पर चाहो सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नवरी है पूजो सदा हमारे पछा रस तुझ जो करियो रचा राख लियो मुझे राखन हारे साहिब संत साहिब प्यारे दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी तर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विषण प्रगासा सगल काल का किया तमासा जमन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जमन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जमन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिसही को हमारी सगल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सबरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान पट पट के पट पट की जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क कर्त कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप अपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ ताका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप तो भेदा ताको कर पान अनुमान महा मूढ़ कछ भेद न जान महादेव को कह तू सदा शिव निरंकार
कार का चिन्हत नै पै आप अपनी बुद्ध है जेती तो पेन पेन तो ते तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा रंग पयोरा वकै कोपा अंडज जेरज से तज कीने कुछ खान बहो रच देने कहो कुल राजा हव बैठा समट प्यो संतरे फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो सुख संगरो दुष्ट जिते उठवती उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तव सरणी परे के दुष्ट दुखत हव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे इनके तुम संपट सब डारे जो कल को एक बार त्यै है आके काल निकटने है रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहरो आके ताप तनक मोहर और तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते रहा खड़ग कीत में शरण तिहारी हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ बचाई खड़ग कीत में शरण तिहारी हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख ते ले ओ राम कली महला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुरु का पाया सहज से की मन वजियां बाधाया राग रतन परवार परियां शब्द गावन सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे करता तेरे सब कुछ है जिसने सोपारे सच्चे सैल क्या ना इंगर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार साच नाम आधार मेरा जिन भुक्का सब गवाइया कर सान सुख मन आए बसिया जिन इच्छा सब पूजाइया साचा नाम सबागे घर सबागे सबद वाजे कला जी करतारियां पंज भूत वस कीते काल कंटक मारिया मन सुनो बड़भागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल सूरे कहते पवित सतगुर रया भरपूरे बिनवंत नानक गुरु चरण लागे वाजे अनह तुरे सलो पवन गुरु पाणी पिता चंगियां बुरियां आईया वाजे धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी नाम आया
वाहेगुरु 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 जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। नमः शिवाय। शिवजी सदा Oh.
नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। जय गुरु जी की।